हेलो वेलकम गाइस, विकास टोंगर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज देखते हैं दोस्तों, टाटा पंच के साथ हम ऑफ रोडिंग करने आए थे यहाँ पे। ये हमारा खेत है, यहाँ पे भरा भरा हो रहा है, तो हम इसको लेके आए थे कि ऑफ रोडिंग के लिए बेस्ट है कार नहीं है, जो कि हमारे पास है टाटा पंच। देख सकते हैं वहाँ पे ट्रक व्रक बहुत चल रहे हैं दोस्तों, भरा भरा आपके लिए। उस मट्टी में आज इसको लेके चलेंगे, देखते हैं फंसती है नहीं फंसती। फंसती है तो ट्रैक्टर वैक्टर वगैरह से इसको लेकर कटवाते हैं और देखते हैं दोस्तों। बने रहो वीडियो में। ऐसी नई नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो वीडियो को, और अच्छे अच्छे कमेंट करो। नेक्स्ट टॉपिक के लिए कमेंट करो, उस टॉपिक पे ही वीडियो बना देंगे टाटा पंच के साथ। धन्यवाद। ओ बहन की